दिलीप जी, आपके लिए शायरी प्यारा सा। उस नज़र की तरफ मत देखो, उस नज़र की तरफ मत देखो जो तुम्हें देखने से इनकार करती है, देखने से इनकार करती है। दुनिया की इस महफिल में उस नज़र को देखो, उस नज़र को देखो जो आपका इंतज़ार करती है, जो आपका इंतज़ार करती है। आई लव यू दिलीप जी, आई लव यू।